Assalamu alaikum, dear students. Welcome to the course of International Relations for undergraduate classes conducted by COMSET Institute of Information Technology, Virtual Campus, Islamabad. Dear students, we were doing international law and we will also continue the same unit today. Before we continue, let's have a review of our previous lecture. In the previous lecture, we discussed and we defined what is international law. International law, as we defined, is a set of principles, is a set of rules that governs the relations between independent states. ऐसे असूल जो कि international affairs में मुख्तलिफ states के बीच में जो relations हैं उसको regulate करते हैं, उसको govern करते हैं. And then we discuss what is the need of international law. Why we need international law in our international relations. The need is that international law help us in regulating and in maintaining peaceful relations between states. Second, it helps us in preventing the use of force. So through international law, the states know that they don't have to use force. They have to settle disputes according to peaceful settlements and peaceful means of negotiations. Then international law also helps in the solution of problems. So international relations mein jo problems aate hain, jo different types of complexities aate hain, so the international law help us in finding the solution to those problems and those disputes. Similarly, international law protects the rights of individuals, right of states, right of different types of organizations as well. Next, it helps us in regulating and in the use of natural resources, in monitoring and in regulating trade and business activities, because these business activities and economic relations are established through some predefined sets of rules and principles. Similarly, international law helps in regulating the conduct of states, and it also gives different principles and working of the diplomacy and their functions. Then we discuss the sources of international law. The different sources of international law are treaty, customs, judicial decisions, writings of scholars, jurists and commentators, and resolutions of international organizations. ये भी हमने काफ़ी डिटेल से इसको एक्सप्लेन कर लिया था कि ट्रीटी आल्सो सेट्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ एग्रीमेंट्स, डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेटलमेंट्स बिटवीन स्टेट्स. इट मे बी बिटवीन टू स्टेट्स और इट मे इन्वॉल्व मैनी स्टेट्स, बट सम हाउ इन ट्रीटी और एग्रीमेंट्स, बिकॉज द स्टेट्स अग्री ऑन सम कंडीशंस, दे अग्री ऑन सर्टन प्रिंसिपल्स, एंड इफ दीज प्रिंसिपल्स, इफ दीज एग्रीमेंट्स are accepted by a larger number of states as very valid, as very genuine, and according to justice principles, then they become the source of international law. Isi tarah judicial decisions hain jo court ke ahkamat hote hain, jo unke faisle hote hain, so they also contribute in international law, kyunki ye jo adalati faisle hote hain, they are based on justice. They are based on some disputes which come across the courts, and then the courts use their good sense in resolving those disputes or those problems. As a result, these judicial decisions become a source of international law. Isme national courts bhi aa sakte hain, aur isme jo sabse important court hai wo International Court of Justice hai, jo ki kahan pe hai, it is in Hague. इसी तरह जो स्कॉलर्स हैं, जो ज्यूरिस्ट हैं, जो नामवर कानूनदान हैं, जो कि कानून पे एक काफ़ी गहरी नज़र रखते हैं, तो उनकी जो आरा है, उनके जो ख्यालात हैं, उनके जो अफकार हैं, सो दे कैन आल्सो बी द सोर्स ऑफ इंटरनेशनल लॉ, बिकॉज दीज आर एक्सपर्ट पीपल. एंड वाइल डिस्कसिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ इशूज एंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम्स, सो दे कम अक्रॉस थ्रू देयर पब्लिक, थ्रू देयर personal opinions and through their expertise,
दे गिव डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्सप्लेनेशंस, डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंटरप्रिटेशंस, तो जो उनकी आ रहा है वो इंसाफ पे और इसी के साथ इंसाफ के जितने भी असूल हैं उन पे मुनहसर होती है. एंड एज दीज लॉस आर एक्सेप्टेबल बाय मैनी स्टेट्स देन दे कैन बिकम सोर्स ऑफ इंटरनेशनल लॉ. इसी तरह जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जिस तरह यूएन है, जिस तरह लीग ऑफ नेशंस हैं, तो इनके जो रेजोल्यूशंस हैं, सो दे कैन ऑल्सो बी अ सोर्स ऑफ इंटरनेशनल लॉ बिकॉज दीज रेजोल्यूशंस गेट द सपोर्ट ऑफ अ लार्जर नंबर ऑफ स्टेट्स. दे इन्वॉल्व अ नंबर ऑफ स्टेट्स एंड वेल डिस्कसिंग डिफरेंट टाइप ऑफ डिस्प्यूट्स एंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ इशूज वेन दे एग्री ऑन सम पर्टिकुलर पॉइंट्स एंड देन दे पास दोज पॉइंट्स थ्रू सम रेजोल्यूशंस, सम कन्वेंशंस, सम सेमिनार्स, सम कॉन्फ्रेंसेज. Then the findings of those resolutions and conferences can become source of international law because it involved many states and have also gained the support of all these states. So this was the review of our previous lecture. Let's start our lecture with the topic International Court of Justice. हम इसको पढ़ चुके हैं कि एक आलमी अदालत बड़ा इंसाफ है जो कि international disputes को डील करता है, उनके साथ इसका रोल है. एंड इट हेल्प्स इन गिविंग डिसीशंस बेस्ड ऑन इंटरनेशनल लॉ. सो व्हाइल डिस्कसिंग इंटरनेशनल लॉ, द रोल ऑफ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट्स डिसीशंस आर एन इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंटरनेशनल लॉ एज वेल. एंड इट सॉल्व्स डिफरेंट डिस्प्यूट्स व्हिच कम अक्रॉस बिटवीन स्टेट्स. So it's a branch of UN that meets in the Hague. Hague एक place का नाम है which is located in Netherlands. Netherlands का दूसरा नाम क्या है? Netherlands को Holland भी कहते हैं. तो Holland का एक शहर जिसको Hague कहते हैं, वहां पे International Court of Justice का office है. In this court there are 15 judges. And the conditions for these 15 judges are that they are selected from different countries of the world which are members of UN. Lekin isme shart ye hai ki no two judges should be from the same country. Kisi ek mulk se do judges nahi hone chahiye. Isi ke saath unki jo muddate mulazmat hai, it is 9 years. So the judges are elected for 9 years. And out of these 15 judges, 5 judges are elected every 3 years. तो चूंकि 15 में से अगर 5 हर 3 साल बाद रिटायर हो रहे हैं और उनकी जगह मजीद 5 judges आ रहे हैं, this means after 9 years all the judges would be retired and they are replaced by new judges. So every judge has to serve for 9 years. But after 3 years, 5 judges retired in order to ensure continuity within the court. क्या ऐसा ना हो कि एक ही वक्त में सारे judges retire हो जाएं? इसलिए हर 3 साल बाद 5 judges retire होते हैं, क्योंकि वो अपने 9 साल जो मुद्दते मुलाजमत है वो complete कर चाहते हैं. फिर next 3 years में वो 5 judge जिन्होंने अपने 9 years मुकम्मल कर लिए होते हैं वो रिटायर हो जाते हैं. सो दिस इज हाउ द कंटिन्यूटी ऑफ देयर सर्विस एंड देयर प्रेजेंस इन द कोर्ट इज इंश्योर्ड. हाउ आर दे सिलेक्टेड? रिमेंबर, दे आर सिलेक्टेड बाय यूनाइटेड नेशंस. हाउ दे आर सिलेक्टेड, वी विल डू दिस इन मोर डिटेल इन द टॉपिक ऑफ यूनाइटेड नेशंस. व्हाट इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस डू? It hears cases brought by states against other states. Remember, ये चूंकि international court है, international court में जो actors हैं वो states हैं, वो रियासतें हैं, तो लिहाजा रियासत ही रियासत के खिलाफ case ला सकती है. Individuals यहाँ पे case नहीं ला सकते, वरना अगर ऐसा होता it will create much a mess, it will create frustration, it will create confusion. So actually the parties in the International Court of Justice are the states. So the states can bring case against another state.
or against any organization. And then these states' cases are decided by the International Court of Justice. इसमें भी कुछ regulations हैं जो कि International Court of Justice monitor करता है, क्योंकि International Court of Justice खुद किसी dispute में involved नहीं हो सकता. यहाँ पे कोई केस अगर आता है तो एक स्टेट ने केस लाना है और इसी के साथ जो दूसरी पार्टी है तो उसने भी उस jurisdiction को मानना है, उसको तस्लीम करना है. अगर दोनों स्टेट्स इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की जुरिसडिक्शन को तस्लीम करें और माने कि हाँ इनका डिस्प्यूट आईसीजी ने सॉल्व करना है, तब वो केस आईसीजी में आता है और वहाँ पे इसके ऊपर प्रोसीडिंग्स होती हैं. इसमें जो कुछ केसेस यहाँ पे मेंशनड है, जिस तरह हंडुरास वर्सेस एल साल्वाडोर, इनके बीच में जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं, ऐसे केसेस यहाँ पे पड़े हुए हैं. इसी तरह सबसे मशहूर केस बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान है, जो कि केनॉल वाटर डिस्प्यूट का है. यू आर अवेयर ऑफ दिस डिस्प्यूट. दिस डिस्प्यूट वॉज अकर्ड सून आफ्टर द इंडिपेंडेंस ऑफ पाकिस्तान एंड दिस डिस्प्यूट वॉज ऑन द वाटर प्रॉब्लम एज यू नो. एंड दिस डिस्प्यूट वॉज ब्रॉट टू द नोटिस ऑफ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस एंड देन इट वॉज सॉल्व थ्रू द इंडस वाटर बेसन ट्रीटी. तो इस तरह ये काफ़ी जो इंटरनेशनल प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करता है. यहाँ पे इन द इमेज यू कैन सी द जजेस ऑफ द आईसीजी, दे आर 15 इन नंबर एंड यू कैन ऑल्सो सी द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस एंड इट्स प्लेस. दिस इज अगेन इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस एंड इट्स द आउटर लोकेशन एंड आउटर व्यू ऑफ द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस. And you can see it's a very beautiful location and a very beautiful place. Now the next question is international law a law? Kya international law waqai law hai? Kya hum isko law keh sakte hain? To isko law kehne ke liye, if we can understand what is a law, ke kanoon kya hai, law kehte kise hain, to isme Austin ke mutabik, a law is a rule of conduct imposed and enforced by a sovereign in the form of a command which obliges the subject to a course of conduct. Austin ke mutabik, law is the rule of the sovereign. It is the command of sovereign. Ye jo sabse supreme authority hai state mein, uski command hai, uska hukam hai. Wo jab hukam deta hai, jiski wajah se uske jo riaya hai, jo subjects hai, जो पीपल हैं, जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्रुप्स हैं, फिर वो उसी के मुताबिक उसको फॉलो करते हैं. उनका बिहेवियर उसी लॉ के तहत चलता है, उसी असूल के तहत चलता है. तो ये जो असूल है, ये जो रूल ऑफ कंडक्ट है, ये जो सेट ऑफ बिहेवियर है विच वॉज इन्फोर्स्ड बाय द सॉवरन एंड विच द पीपल विलिंगली ओबे इज कॉल्ड द लॉ. नाउ देर आर टू डाइवर्स व्यूज अबाउट द इंटरनेशनल लॉ. One school name is called positive school and a second school name is historical school. ये जो दो schools of thoughts हैं उनका international law के बारे में मुख्तलिफ opinion है, मुख्तलिफ views हैं. देखते हैं कि इनका इनफिरादी view international law के बारे में क्या है. The first one is the positive school. It is supported by John Austin and Holland. So they are the main supporter of this school of thought, Holland and Austin. According to Austin, international law is not a law, but rules of morality governing international relations between states. तो Austin ने तो साफ साफ कह दिया कि international law नहीं है. It's not a law. ये तो एक morality के rules हैं. ये तो कुछ ज़ाते अखलाक हैं, कुछ ऐसे असूल हैं जिनको स्टेट्स वैसे ही अखलाकी तौर पे तस्लीम करते हैं और फॉलो करते हैं. वैसे ये लॉ नहीं है, ये तो सिर्फ कुछ ज़ाते अखलाक के कायदे हैं, कुछ वैसे ही असूल हैं. सो अकॉर्डिंग टू ऑस्टिन, इट्स नॉट अ लॉ, इट्स ओनली द मॉरल प्रिंसिपल्स एंड द इंटरनेशनल कंट्रीज इन द इंटरनेशनल रिलेशंस द स्टेट्स obey these laws or these principles
only because they are moral, they are rules of morality and not law, then international law, according to them, is not made by any formal legislature. Wo mazid kuch support dete hain ki international law kyun nahi hai, aakhir kyun hum isko kanoon ke daire mein nahi la sakte. To unke mutabik ye kisi formal legislature, kisi mukannina se pass nahi kiya gaya, kyunki aksar jo law ke sources hain usme jo law hai ek feature ye bhi hai kuch laws ke liye ki wo baqaida they are passed by legislature, wo ek mukannina idare se pass ho jate hain. To chunki international law kisi bhi mukannina se pass nahi hai, so how they can be called a law? Because they are not passed by any legislature, they are not passed by any parliament, they are not passed by any congress. And similarly, it is poorly developed and the process of its making is highly decentralized. Ki ye jo international law hai, iski jo development hai kafi weak hai, kafi poor hai. Ye to sirf ek jagah se nahi ban rahi balki iske banne ki kafi sources hain. Ye kafi decentralized hai. Ye ek khas authority se, ek khas organ se, ek khas source se nahi nikal raha balki ye kafi mukhtalif, kafi diverse sources se nikal raha hai. To kafi decentralized hai aur poorly developed hai. Iske jo irtika hai wo bhi kafi poor hai, kafi weak hai. So that is, sometime it is made through treaties, sometime it is made through international organizations, the resolutions of international organizations, and sometime it is made through customs and so on, etc., and thus may not be appealing to other states with diverse socio-cultural and economic institutions. Kyunki ye jo law hai ye waise hi ban raha hai, iske jo sources hain wo itne authentic bhi nahi hai, iske different sources of introduction hai, different sources of creation hai, different sources of origination hai, and because of it, it is not to be called a law, because it is made through treaties. Sometime ye muahidon ke zariye ban jata hai, agreement ke zariye ban jata hai. Sometime it is made through customs, sometime it is made through judicial decisions, and so on. So its process of making is very decentralized. Ek khas centralized tarike se isko nahi banaya gaya. Isi ke saath unke mutabik, it lacks a formal agency to execute it, which means there is no police force to enforce international law. Kyunki law ki ek khususiyat ye bhi hai ki usko nafiz karne ke liye aapke paas ek executive body hoti hai, ek police force hoti hai jo ki us law ko enforce karti hai, aur agar koi us law ko nahi manta to phir usko baqaida arrest kiya jata hai, usko harasat mein liya jata hai. Lekin international law to ek aisa rules of principles hain ke which does not have any executive agency to enforce it. It is without any police. Another reason that they put for international law not to be called a law is that there is no sovereign that executes the law through his authority. The reason here is that the parties are sovereign states. Unke mutabik yahan pe koi sovereign bhi nahi hai. Agar executive authority nahi hai to jo executive ka head hai, jo ki sovereign hai, which is the head of different organs, so here it is lacking. So in international law there is no sovereign, but a law is enforced by a sovereign. Jis tarah Austin ne keh diya hai ki law is the command of a sovereign which he enforces, and the subjects obeys and follow those commands. But here, because in international law there is no sovereign, yahan pe koi iktidari ala nahi hai, koi badi power nahi hai, koi badi authority nahi hai, so how this can be called an international law? Because this feature is lacking, and the rules of international law are vague and uncertain and with limited scope. Most of them are coming from treaties with less appeal for others. International law ke jo rules hain
जो प्रिंसिपल्स हैं वो काफ़ी वेग हैं, अनक्लियर हैं, समझ नहीं आ रहे, क्योंकि वो खास सर्कमस्टांसिस में बने हैं, वो बाकी स्टेट्स के लिए इतनी अपीलिंग भी नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर ये कहाँ से आ रहे हैं, दे आर कमिंग फ्रॉम ट्रीटीज, जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एग्रीमेंट्स हैं बिटवीन स्टेट्स, एंड बिकॉज दोज एग्रीमेंट्स वर अपीलिंग टू ओनली दोज स्टेट्स, दे मेड द ट्रीटीज अकॉर्डिंग टू देयर इंटरेस्ट एंड अकॉर्डिंग टू देयर सर्कमस्टांसिस एंड द कंडीशन डेट वॉज प्रीवेलिंग एट दैट टाइम. So how can those agreements which were between those states are appealing to other states which are different, which have different times, which have different conditions, which have different culture and different requirements? So how the treaty of other countries or European countries can be enforced on Asian countries or African countries? Because the time differs, the situation differs, the demand differs, and as a result, according to them, these rules are not clear. They are very vague and they are very ambiguous. And similarly, according to them, international law has limited jurisdiction. What do we mean by jurisdiction? जिसका मतलब है दायरे इख्तियार, दायरे कार, कि वो कहाँ कहाँ तक उसकी जो applications है वो पहुँच रही है, कौन कौन से areas उसके domain में आ रहे हैं, उसके अंडर इन्फ्लुएंस आ रहे हैं. तो उनके मुताबिक, ऑस्टिन एंड हॉलैंड के मुताबिक, इंटरनेशनल लॉ हैज़ अ लिमिटेड ज्यूरिसडिक्शन. द इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स आर रेफर्ड टू नेशनल कोर्ट्स एंड इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस. हाउएवर, आईसीजी हैज़ एन एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन. मोर ओवर, आईसीजी कैन टेक अ केस ओनली इफ बोथ पार्टीज एग्री फॉर द केस to be put before ICJ for resolving. उनके मुताबिक ICJ की जो jurisdiction है वो काफ़ी limited है, काफ़ी महदूद है. ये हर जगह पर अपने कानून को नाफिज नहीं कर सकती है, बल्कि शर्त यह है कि ICJ उस वक्त एक केस ले सकता है, उस वक्त एक केस के को डिसाइड कर सकता है जब दोनों स्टेट्स, जब दोनों पार्टीज मुत्तफिक हो जाएं कि द केस हैज़ टू बी पुट बिफोर द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस एंड दे एक्सेप्ट द ज्यूरिसडिक्शन ऑफ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, तब वो कोर्ट उस फैसले को, उस कानून को, उस मसले को ले सकती है और उसके ऊपर अपना फैसला दे सकती है. लेकिन रिमेंबर, इफ अ स्टेट्स डज नॉट वॉन्ट टू पुट द केस बिफोर आईसीजी, अगर एक रियासत इनकार कर दे और वो ना चाहे कि उसका केस आईसीजी की तरफ चला जाए, तो रिमेंबर, आईसीजी विल नॉट डिस्कस दैट केस बिकॉज द स्टेट्स आर सॉवरन, दे आर अबव एंड देयरफॉर दे कैन नॉट बी कंपेल्ड टू कम बिफोर आईसीजी एंड हियर द केस. सो अकॉर्डिंग टू दैम, हाउ दिस कैन बी अ लॉ? क्योंकि लॉ तो ये है कि जब वो जाता है टूवर्ड्स अ कोर्ट, देन ऑल द पार्टीज आर कंपेल्ड टू कम बिफोर द कोर्ट. जिस तरह नेशनल लॉ है कि अगर एक पार्टी भी चली जाए टू द कोर्ट और वो वहाँ पे अपने केस को ले जाए, सो द कोर्ट विल हैव द पावर टू कॉल बोथ द पार्टीज, टू आस्क बोथ द पार्टीज टू कम बिफोर द कोर्ट्स एंड एक्सप्लेन देयर केस. बट हियर द कोर्ट ऑफ जस्टिस, द इंटरनेशनल कोर्ट, कैन नॉट आस्क द स्टेट्स टू कम बिफोर इट. It only will take the case if both the parties agree. This means it is not a law. It is only a moral set of principles. And it has only moral obligations. And its violation does not invite any punishment. Austin ke mutabik, agar law ko na mana jaye, to if you are violating the law, then this means that there would be punishment incurred upon the person. But here, in international law, if a state does not obey international law, if it goes against international law, if it violates international law, remember, there is no punishment. So if there is no punishment, then how this can be called a law? Because the violation of a law invites punishment, which is lacking here. It is only moral obligation. सिर्फ अखलाकी ज़ाब्ता अखलाक है. अगर इसको माना गया, अगर इसको फॉलो किया गया तो सही है,
ना फॉलो किया गया तो कोई बात नहीं, देर इज नो पनिशमेंट एंड देयरफॉर दिस वुड नॉट मेक इट अ लॉ. सो इन द लाइट ऑफ दिस डिस्कशन ऑस्टिन एंड हिज सपोर्टर्स आर ऑफ द व्यू दैट इंटरनेशनल लॉ इज नॉट अ लॉ. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड द व्यू पॉइंट ऑफ हिस्टोरिकल स्कूल एंड सी वट आर देयर व्यूज अबाउट इंटरनेशनल लॉ. दिस स्कूल ऑफ थॉट इज सपोर्टेड बाय ओपेनहेम, स्टार्क, लॉरेंस एंड हॉल लाइक फिलोसफर्स एंड राइटर्स. अकॉर्डिंग टू दैम इंटरनेशनल लॉ इज अ लॉ इन ट्रू सेंस बिकॉज ऑब्जर्वेंस एंड नॉट इन्फोर्समेंट इज इसेंशियल एलिमेंट ऑफ लॉ. तो उनके मुताबिक ये हकीकी तौर पे लॉ है, इसीलिए कि लॉ का मतलब ये नहीं है कि उसको हमेशा इन्फोर्स किया जाए. लॉ का मतलब है ऑब्जर्वेंस. अगर आप किसी चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे हो, अगर आप कुछ असूलों को ऑब्जर्व कर रहे हो, आप उसको फॉलो कर रहे हो, आप उसकी तामील कर रहे हो, सो दिस वुड बी कॉल्ड अ लॉ एंड नॉट डैट इट्स इन्फोर्समेंट इज़ अ लॉ. इसका मतलब ये नहीं है कि अगर कोई एग्जीक्यूटिव एजेंसी मौजूद हो और वो उसको इन्फोर्स करे तब ही वो लॉ कहलाएगा, वरना लॉ नहीं कहलाएगा. ऐसी कोई बात नहीं है. लॉ का मतलब ऑब्जर्वेंस है. यू शुड ऑब्जर्व, यू शुड फील कि जो असूल हैं, जो कायदे हैं, वो वाकई सही हैं, वो अकॉर्डिंग टू जस्टिस है. एंड देयरफॉर यू ओबे एंड यू ऑब्जर्व दिस रूल्स एंड देयरफॉर इट वुड बी कमिंग अंडर द लॉ. सिमिलरली दे से दैट इट्स अ लॉ तो इट इज वायोलेटेड समटाइम, बट इवन नेशनल लॉ इज वायोलेटेड बाई क्रिमिनल्स. वायोलेशन डज नॉट मीन डैट इट इज नॉट अ लॉ. रिमेंबर कि उनके मुताबिक अगर इंटरनेशनल लॉ को वायोलेट किया जाए तो इसका ये मतलब नहीं है कि ये इंटरनेशनल लॉ नहीं है. तो हिस्टोरिकल स्कूल के मुताबिक अगर इंटरनेशनल लॉ को वायोलेट किया जाए तो इसका ये मतलब नहीं है कि ये लॉ नहीं है, क्योंकि ऐसे तो नेशनल लॉज भी हैं, ऐसे बहुत से कौमी कानून हैं, कौमी लॉज हैं, पब्लिक लॉज हैं, जिनको अगर आप वायोलेट करें तो दिस डजेंट मीन कि दिस इज़ नॉट अ लॉ, बिकॉज पीपल वायोलेट्स लॉ एंड आफ्टर वायोलेटिंग लॉ दे आर गिवन सम पनिशमेंट एंड दिस मीन्स डैट बिकॉज लॉज कैन बी वायोलेटेड. सो सिमिलरली इंटरनेशनल लॉ इज ऑल्सो वायोलेटेड, बट वायोलेशन डज नॉट मीन डेट इट इज़ नॉट अ लॉ, क्योंकि पॉजिटिव स्कूल के मुताबिक इंटरनेशनल लॉ को वायोलेट किया जाता है, इसलिए वो लॉ नहीं है. लेकिन लॉज तो नेशनल लॉज भी हैं जिनको वायोलेट किया जाता है, बट स्टिल दे आर कॉल्ड लॉज. द क्वेश्चन इज डैट इफ एन इन्फोर्सिंग एजेंसी इज नॉट प्रेजेंट विल द लॉ कैन नॉट बी कॉल्ड अ लॉ. फॉर एग्जाम्पल, क्योंकि पॉजिटिव स्कूल के मुताबिक वहाँ पे कोई एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी नहीं है, कोई सॉवरन नहीं है जो कि इन्फोर्स करे उस कानून को, उस लॉ को इन्फोर्स करे. सो बिकॉज इन इंटरनेशनल लॉ देर इज़ नो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी, देर इज़ नो एग्जीक्यूटिव एजेंसी, देयरफॉर इट इज़ नॉट अ लॉ. बट द हिस्टोरिकल स्कूल पुट द क्वेश्चन डेट इफ द एग्जीक्यूटिव एजेंसी इज नॉट प्रेजेंट सो विल यू नॉट कॉल्ड इट अ लॉ. अगर एग्जीक्यूटिव प्रेजेंट नहीं है, वो उस वक्त नज़र नहीं आ रहा, मौजूद नहीं है, तो क्या लॉ लॉ नहीं रहेगा? क्या आप फिर वायलेशन करेंगे? क्या वो फिर लॉ जो असूल हैं आप उसको फॉलो नहीं करेंगे? फॉर एग्जांपल, जिस तरह एक गेम है जिसमें स्टूडेंट्स आर प्लेइंग फुटबॉल एंड व्हेन दे आर प्लेइंग फुटबॉल एंड दे आर प्लेइंग द फुटबॉल बिफोर टीचर इन द प्रेजेंस ऑफ टीचर और इन द प्रेजेंस ऑफ कोच. So they are following all the rules because the teacher is the executive. The teacher is looking. The teacher is observing the football match, and therefore the students are following the rules and they are not doing any fouls and they are playing the football according to the standards, according to the principles. Lekin agar faskane wo teacher wahan se chala jaye and the students play football in the absence of teacher. So how will they play? Will again the rules will not be followed? Yes, they will be followed. Still the executive is not present, but the students will be following the rules of football. They would not be doing fouls.
they would be playing the football according to the set principles and the working guidelines for the football, which means that they obey those principles because they want to play the match in a just way. They want to play football in a right way. तो अब टीचर नहीं है, एग्जीक्यूटिव नहीं है, लेकिन अभी भी वो रूल्स मौजूद है. तो इसी तरह इंटरनेशनल रिलेशंस में अगर एग्जीक्यूटिव नहीं है लेकिन रूल्स तो मौजूद है, उसको फॉलो करना है. और अगर एग्जीक्यूटिव नहीं है, टीचर नहीं है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि इंटरनेशनल लॉ लॉ नहीं कहलाएगा. अभी भी वो लॉ कहलाएगा. ओनली द टीचर इज नॉट प्रेजेंट बट द स्टेट्स वुड ऑब्जर्व इट, द स्टेट्स वुड फॉलो इट because these rules are good for them, it's good for their international relations, it is good for their proper international peace and the world peace. Similarly, the state observes it because it serves their purpose and is necessary for proper conduct in the international affairs. So, jis tarah bataya ki international relations mein the states would observe international law, it would follow international rules, it would follow that guidelines because it is good for their proper conduct, it is good for their friendly relations, it is necessary for the international peace and solving their disputes. It is accepted by states as existing and binding for proper conduct in international affairs. Many states have embodied it either in their constitution as binding. जिसका मतलब ये है कि international law के जो principles हैं, उनके जो points हैं, उनके जो guidelines हैं, वो इतने important है और इतने अहम तसव्वुर किए जाते हैं कि जो मुख्तलिफ रियासतें हैं, जो मुख्तलिफ ममालिक हैं, उन्होंने बाकायदा international law के जो असूल्स हैं, जो उनके guidelines हैं, उनको बाकायदा अपनी कानून का हिस्सा बना दिया है और अपने ही कानून में उन्होंने वही गाइडलाइंस और ऐसे ही प्रिंसिपल्स मुरतब कर दिए हैं, उनको इंक्लूड कर दिया है, क्योंकि वो जो असूल हैं वो काफ़ी बैनुल अक्वामी है, वो काफ़ी बेस्ड ऑन जस्टिस है. एंड देयरफॉर द स्टेट्स आर एक्सेप्टिंग दोस रूल्स इन देयर नेशनल लॉज एज वेल. जिसमें एग्जाम्पल इंडिया और US की है कि उन्होंने अपनी बाकायदा कंस्टिट्यूशन में इंटरनेशनल लॉ के कुछ जो असूल हैं, जो गाइडलाइंस हैं, उनको इनकॉर्पोरेट किया है और ये बातें उन्होंने मुख्तलिफ जगहों से ले ली हैं. इट इज़ आल्सो एक्सेप्टेड बाय ICJ एंड UN एज वेल. इवन इंटरनेशनल लॉ को ICJ जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है वहाँ से भी पजीराई मिली है, वहाँ से भी इसको तस्लीम किया गया है, उन्होंने इसको बाकायदा एक्सेप्ट किया है. इसी तरह जो UN है, जो कि अक्वामे मुत्तहिदा डिफरेंट स्टेट्स ऑफ द वर्ल्ड, ऑलमोस्ट मोस्ट ऑफ द स्टेट्स ऑफ द वर्ल्ड आर मेंबर्स ऑफ UN. सो इफ द UN हैज एक्सेप्टेड इट, विच मीन्स द लार्जर पॉपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड हैज एक्सेप्टेड इंटरनेशनल लॉ. मैनी ऑफ द स्टेट्स ऑफ द वर्ल्ड विच आर नाउ मोर देन 190, सो दे हैव एक्सेप्टेड इंटरनेशनल लॉ एंड देयरफॉर इट इज देन अ लॉ. बिकॉज if it has so much acceptance throughout the world, then why it should not be called a law? Even UN Charter of 1945 authorized the UN Security Council to use force in order to maintain peace and security and compliance with rules of international law. International law isliye hai ki jo even UN ka charter hai jo ki 1945 ka hai, उसने बाकायदा सिक्योरिटी काउंसिल को ऑथोराइज किया है, उसको पावर दी है कि उन्होंने दुनिया में अमन लाने के लिए और दुनिया में सिक्योरिटी लाने के लिए दे हैव टू इंश्योर दैट द स्टेट ओबेज इंटरनेशनल लॉ, दे फॉलो इंटरनेशनल लॉ, दे डिस्कस एंड दे डील्स विद वन अनदर इन अकॉर्डेंस विद इंटरनेशनल लॉ, सो दैट नो स्टेट्स वायोलेट इंटरनेशनल लॉ, बिकॉज वायोलेशन ऑफ इंटरनेशनल लॉ मे ब्रिंग टेंशन, it may bring conflicts and may result in war. As a result, the UN Security Council is given this responsibility to ensure that the states are complying with the rules of international law. Isi tarah wo kehte hain positive school wale
कि इंटरनेशनल लॉ को इन्फोर्स नहीं किया जाता, वहाँ पे कोई कोर्ट नहीं है, बट देर इज़ अ कोर्ट, देर इज़ एन इन्फोर्सिंग एजेंसी, वी हैव ICC, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, एंड देन देर इज़ UN, यूनाइटेड नेशंस, दे आस्क फॉर ब्लॉकेट्स, दे इन्फोर्स इंटरनेशनल लॉ, एंड देर फॉर इफ एनी कंट्री वायोलेट्स इंटरनेशनल लॉ, इफ़ अ कंट्री इज़ वेरी बिलिजरेंट, इफ अ कंट्री इज़ वेरी unacceptable and the behavior is very unacceptable and it is violating all the norms of international law aur wo international law ke koi bhi qawaneen pe amal nahi kar raha aur duniya ke liye khatra ban chuka hai to ab uske khilaf action liya ja sakta hai the UN can ask for blockades wo wahan ka blockade kar sakta hai wahan ki tijarat rok sakta hai wahan tak koi bhi aamdoraft aur koi bhi tijarati sargarmiyon ko rok sakta hai इट कैन आस्क फॉर डिप्लोमेटिक सेंक्शंस वो वहाँ पर सफारती पाबंदियाँ लगा सकता है वहाँ के सफारतखाने क्लोज कर सकता है और इसी तरह उनके सफीरों को अपने मुल्क से बाहर निकाल सकता है तो अगर एक कंट्री के सफारती ताल्लुकात बाकी दुनिया के साथ ख़त्म हो जाते हैं तो उस कंट्री का अपना वजूद अपना एग्जिस्टेंस इस आजकल के ज़माने में रखना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है बिकॉज एवरी कंट्री इज़ डिपेंडेंट ऑन सो मैनी कंट्रीज for its affairs, for its trade, for its relations. So remember, these would be very severe punishments if they are enforced by the international community. और इसी तरह court of public opinion है जो अवाम की अदालत है तो अवाम की अदालत भी देखती है वो observe करती है कि कोई state international law को obey कर रहा है कि नहीं कर रहा अगर एक state नहीं कर रहा अगर वो violation कर रहा है तो उसकी वजह से जो अवाम की अदालत है सो देर इज़ अ वेरी ग्रेट लेयर ऑफ रिसेंटमेंट अवाम में बेचैनी शुरू हो जाती है वो अपने राय देने लग जाती है वो स्टेट्स के जो एक्शंस हैं उसको बाकायदा क्रिटिसाइज करती है उस पर तनकीद करती है उसके खिलाफ आवाज़ उठाती है और ये जो पब्लिक ओपिनियन है ये फिर काफ़ी चैनल्स में थ्रू डिफरेंट टाइप्स ऑफ चैनल्स थ्रू डिफरेंट टाइप्स ऑफ मीडिया टॉक्स थ्रू सोशल मीडिया थ्रू फेसबुक्स एंड थ्रू डिफरेंट टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन मीन्स ये पूरी दुनिया में अब फैल जाती है स्प्रेड हो जाती है और जिसकी वजह से वो जो स्टेट है वो अंडर प्रेशर आ जाता है एंड रिमेंबर दिस काइंड ऑफ टेक्निक्स दिस काइंड ऑफ एक्टिविटीज डू वर्क सो दिस मीन्स दैट इंटरनेशनल लॉ इज़ इन्फोर्स थ्रू सम डिफरेंट मीन्स बट द मीन्स वर्क्स and the states try to follow international law. So then what is the conclusion? Is it a law or is it not a law? Let's see what we can conclude in this. So in conclusion, we can say that international law is a law. It is still under the process of development. ये इतनी ज़्यादा development इसलिए नहीं की लेकिन स्टिल ये एक ऐसा लॉ है जो कि अंडर डेवलपमेंट है ये अंडर प्रोग्रेस है ये तरक्की कर रहा है अभी भी पनप रहा है अभी भी ये अपने फाइनल मकाम तक नहीं पहुंचा, इट इज़ लर्निंग इट इज़ पासिंग थ्रू डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टेजेस बट इट इज़ अ लॉ एंड इट इज़ बिकमिंग मोर एग्जैक्ट विद द पैसेज ऑफ टाइम एज इट इज़ मोर कोडिफाइड ये वक्त के साथ साथ मज़ीद एग्जैक्ट हो रहा है मज़ीद क्लियर हो रहा है वो कहते हैं क्लियर नहीं है वो कहते हैं एम्बिगुअस है लेकिन ये वक्त के साथ साथ मज़ीद बेहतर हो रहा है जहाँ पे खामियां हैं जहाँ पे ये क्लियर नहीं है तो जब सिचुएशंस आती हैं तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ मीडियम के ज़रिए वो लॉ मज़ीद बेहतर हो जाता है उसमें ICJ के फैसले आ जाते हैं उसमें UN के रेजोल्यूशन आ जाते हैं जो कि बाकायदा उसको एक्सप्लेन कर देते हैं उसके ऊपर मज़ीद रोशनी डाल लेते हैं और इस तरह उसको काबिल फहम बना देते हैं There are sanctions behind international law through which though they are different such as international media to international law ko bhi enforce karne ke apne tarike hain kuch sanctions hain jiske zariye international law ko enforce kiya jata hai wo kaun se tarike hain wo jaise international media hai jis tarah world public opinion hai isi tarah ICJ hai is tarah UN ke resolutions hain so all these ways are a very effective sanctions on
producing observance of international law. The aggrieved state whose right is violated, the state may go for different types of policy, for different types of measure. The states may go for diplomatic protest. वो सफारती एहतजाज कर सकता है, वो इकोनॉमिक सैंक्शंस प्रोड्यूस कर सकता है, वो बायकॉट कर सकता है उस स्टेट का. एंड अकॉर्डिंग टू क्लेफेंस, मोर इम्पॉर्टेंट इज फीलिंग इन आवर हार्ट एंड कॉन्शियस टू फॉलो इट. इंटरनेशनल लॉ के बारे में सबसे अहम बात यह है कि ये हमारे दिलों में है, ये हमारे ज़मीर में है, हम इसको फॉलो करते हैं क्योंकि हम समझते हैं कि ये एक अमन पर अमन ज़िंदगी के लिए बेहतर है. The decision of ICJ is binding upon the states. ठीक है, जब ICJ के सामने कोई केस आता है तो दोनों स्टेट्स की मर्जी शामिल होनी चाहिए, लेकिन जब केस शुरू हो जाता है और दोनों स्टेट्स ICJ के jurisdiction को मान लेते हैं तो फिर ICJ का फैसला दोनों पे binding है, दोनों पे लाजमी है कि दोनों ICJ के फैसले को माने, चाहे फैसला हक में आए चाहे फैसला खिलाफ में आए, फिर दोनों स्टेट्स ने ICJ के फैसले को तस्लीम करना होगा. तो आखिर में हम ये कह सकते हैं कि इंटरनेशनल लॉ इज़ अ लॉ बट इट इज़ अ वीकर लॉ. ये एक कमज़ोर कानून है क्योंकि इसमें कुछ खामियां मौजूद हैं, इसमें कुछ ड्रॉबैक्स मौजूद हैं, जिस तरह पॉजिटिव स्कूल ने उठाए हैं. क्योंकि आखिर ये खामियां क्यों हैं, क्योंकि ये अफराद के बीच में नहीं है, ये स्टेट्स के बीच में है, ये रियासतों के बीच में है, और रियासतें सॉवरन हैं, वो खुद पावरफुल हैं, खुद उनके पास इख्तदार आला मौजूद है. सो बिकॉज हेयर द स्टेट्स आर सॉवरन, द स्टेट्स आर वेरी पावरफुल, दे आर सुप्रीम पावर देमसेल्फ्स, इसीलिए यहाँ पे कुछ एहतियातें होती हैं. इसलिए हम इंटरनेशनल लॉ को एक वीक लॉ कह सकते हैं अकॉर्डिंग टू ओपेनहेम. दिस वॉज अबाउट इंटरनेशनल लॉ and its justification that whether it's a law or not. Now the next topic is, what is the role of international law? Role of international law hai kya? Aakhir iska kya kirdaar hai? To iske kirdaar mein hum iski need ko padh chuke hain. To jo uski need hai, wahan se hum iska role identify kar sakte hain. Kyunki agar hamare paas ek cheez ki zarurat hai, तो इसका मतलब है कि जब वो मौजूद होगी तो वो वही जो नीड है उसी के मुताबिक रोल अदा कर रही होगी. फॉर एग्जांपल, द फर्स्ट रोल ऑफ इंटरनेशनल लॉ इज, इट इज हेल्पफुल इन रेगुलेटिंग पीसफुल रिलेशंस अमंग नेशन स्टेट्स. द स्टेट्स नो व्हाट इज एक्सपेक्टेड बिहेवियर फ्रॉम देम एंड ट्राई टू फॉलो दीज रूल्स एंड रेगुलेशंस. Thus unpleasant and confrontational situation is avoided in the presence of international law. So international law ka sabse ahem jo role hai, jo sabse ahem kaam hai, wo duniya mein aman lana hai. It establish peaceful relations. Kyun? Aakhir kaise aman lata hai? Kyunki aaj kal jo different states hain, so they know about international law. They are aware of what is expected from them. They know that how they would show their behavior, how they would govern their behaviors, how they would follow their foreign policy, how they would follow their national interest. So they have all the guidelines and the rules of international law before them. So jab international law ke rules sare states ko pata hai, wo jante hain isko, to phir wo us pe amal bhi karte hain. Aur jab amal karte hain to jiski wajah se we have peace existing in the world. Remember, the world is peaceful today. There are no wars. There are wars at different places, but they are not very large scale war. Why the wars or the large scale wars are prevented? This is because of the presence of international law. The second is that it helps in resolving problems confronted on the international level between states. In the absence, the state might come across a war-like situation. In case a problem arises, both the state try to solve the problem, keeping in mind the actual accepted norms and principles. तो जिस तरह हमने बताया कि international law जो different states हैं, उनके बीच में जो disputes हैं, उनके बीच में जो problems हैं, उनको solve कर लेता है. उनको solve कैसे करता है? Through negotiations, through talks,
एंड थ्रू द गाइडलाइंस विच आर सेट बाय इंटरनेशनल लॉ। तो चूंकि स्टेट्स को इंटरनेशनल लॉ के बारे में पता है, उनको पता है कि उनकी जिम्मेदारियां क्या हैं, उनके हकूक क्या हैं, उनके फ़राइज क्या हैं, तो वो उसी के मुताबिक अमल पैरा होते हैं। वो अपने जितने भी उनके मसाइल हैं उनको इंटरनेशनल लॉ के असूलों के मुताबिक उनको सामने रख के उनके ऊपर फैसला करते हैं या उनको फॉलो करते हैं, जिसकी वजह से इंटरनेशनल लॉ हैज़ हेल्प्ड इन सॉल्विंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम्स। इवन इफ द प्रॉब्लम इज नॉट सॉल्व बाय द स्टेट्स कैन गो टू ICJ, इट कैन गो टू इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस एंड पुट द केस बिफोर इट, एंड देन द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस वो ट्राई टू सॉल्व द प्रॉब्लम थ्रू इंटरनेशनल लॉ। तो इसमें क्या हुआ, दोनों स्टेट्स एक अदालत में मौजूद है और वहाँ पे ICJ जो कि एक न्यूट्रल इदारा है वो उनके बीच में फैसला कर देता है और दोनों उस फैसले को मान लेते हैं, और इसकी वजह से दोनों को एम्बेरसिंग भी नहीं होती, या जो स्टेट हार जाता है जिसके खिलाफ फैसला आता है तो वो एम्बेरस नहीं होता, उसको शर्मिंदगी नहीं होती, क्योंकि जो फैसला है वो अदालत की तरफ से है और वो फिर अदालत के फैसले को तस्लीम करता है, उसको इज्जत देता है और फिर उसके मुताबिक अमल भी करता है। सो दिस मीन्स इंटरनेशनल लॉ हेल्प्स इन सॉल्विंग द डिस्प्यूट्स बिटवीन स्टेट्स एंड आल्सो हेल्प्स इन सॉल्विंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम्स इन द इंटरनेशनल रिलेशंस। द थर्ड रोल ऑफ इंटरनेशनल लॉ इज इट हेल्प्स द मेंबर स्टेट्स रिजॉल्व देयर इश्यूज बाय देमसेल्व्स। द स्टेट्स नो अबाउट इंटरनेशनल लॉ and the conventions and resolutions passed by various international bodies. The interstate disputes can be amicably resolved, such as interstate boundaries. और कुछ मज़ीद मौजूद हैं, इसका मतलब ये है कि जो स्टेट्स हैं क्योंकि उनको इंटरनेशनल लॉ से आगाही हासिल है तो वो खुद ही उन असूलों को उन्हीं गाइडलाइंस को सामने रख के अपना फैसला करते हैं। दोनों के जो सफारत खाने हैं, दोनों के जो सफीर हैं, दोनों के जो फॉरेन ऑफिस हैं, वो उस मसले को बाकायदा इंटरनेशनल लॉ के ज़रिए स्टडी करके उनका हल निकालते हैं, और इसी तरह उनको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं होती और ना ही उन्हें जंग की ज़रूरत है, क्योंकि उन्हें इल्म है कि उनका जो प्रॉब्लम है वो सिर्फ थ्रू टॉकिंग होगा, थ्रू नेगोशिएशन सॉल्व होगा, एंड दे नो अबाउट द इंटरनेशनल लॉ एंड हाउ टू सॉल्व देयर प्रॉब्लम्स। प्रॉब्लम्स जिस तरह स्टेट बाउंड्रीज हैं, जिस तरह फ्लो ऑफ वाटर है, एक मुल्क से पानी दूसरे मुल्क में आ रहा है, तो इंटरनेशनल लॉ के कानून इसके ऊपर मौजूद हैं कि वो पानी कैसे इस्तेमाल होगा, कैसे आप उसको यूज़ करेंगे। इसी तरह मूवमेंट अक्रॉस बॉर्डर्स है, मूवमेंट अक्रॉस बाउंड्रीज है, इसी तरह एयर फ्लाइट्स के रूल्स हैं, इसी तरह नेविगेशन इन हाई सीज हैं, समंदर में मूवमेंट के जितने भी प्रिंसिपल्स हैं और डिस्प्यूट्स हैं, सो दे आर सॉल्व थ्रू इंटरनेशनल लॉ। द फोर्थ रोल ऑफ इंटरनेशनल लॉ इज दैट इट हैज़ हेल्प्ड इन स्पेसिफाइंग रूल्स फॉर डिप्लोमेसी, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट फॉर कीपिंग इंटरनेशनल रिलेशंस बिटवीन स्टेट्स। वी नो दैट नाउडेज इंटरनेशनल रिलेशंस आर बेसिकली ऑपरेटेड थ्रू फॉरन अफेयर्स। Every country has foreign relations. Every country has a foreign policy, and therefore diplomacy is very active at present. Chahe diplomacy kis level pe bhi ho, lekin puri duniya ke jo states hain, wo aapas mein interaction kar rahe hain, aur har mulk ke dusre mulk mein safarat khane hain, aur is tarah diplomacy kafi spread ho gayi hai, kafi expand ho gayi hai. So how the diplomacy would operate? What are the rules of diplomacy? What are the rights of diplomacies? What are the duties of diplomats? What are their diplomatic immunities? All these problems are solved by international law. क्योंकि हमें international law से जो तारीख में diplomacy का इर्तिका है, जो तारीख में diplomacy ने gain किया है और जो उनको different types of immunities मिले हैं, तो वो हमें international law के ज़रिए ही हासिल हो रहे हैं। हमें इंटरनेशनल लॉ के ज़रिए ही उन कानून से और उन अमूर से आगाही हासिल हो रही है। सो इंटरनेशनल लॉ हैज़ अंडरलाइंड द गाइडिंग प्रिंसिपल्स एंड रूल्स फॉर डिप्लोमेटिक मिशन। इंटरनेशनल लॉ ने जितने भी सफारती मिशन हैं उनके लिए रूल्स बनाए हुए हैं जो कि सारे मुल्क जानते हैं, किस तरह उनकी वर्किंग होगी,
किस तरह डिप्लोमेटिक स्टाफ का कंडक्ट होगा, उनकी फैसिलिटीज़ क्या हैं, उनके प्रिविलेज क्या हैं, उनकी इम्यूनिटीज़ क्या हैं, उनकी इस्तिस्ना क्या है, ये सारे हमें इंटरनेशनल लॉ ने प्रोवाइड किए हैं, वहाँ से हमारे पास हासिल हो रहे हैं, हमारे पास आ रहे हैं। फिफ्थ रोल ऑफ इंटरनेशनल लॉ इज़ दैट द स्टेट्स आर डिपेंडेंट ऑन वन अनदर फॉर मीटिंग वेरियस नीड्स एंड ह्यूमन रिक्वायरमेंट्स। इंटरनेशनल लॉ हैज़ अ वाइटल रोल इन रेगुलेटिंग द इंटर स्टेट ट्रेड एंड बिजनेस एक्टिविटीज। दिस इंक्लूड द बाईलैटरल एंड मल्टीलैटरल ट्रेड एग्रीमेंट्स। प्रिंसिपल्स ऑफ प्रोवाइडिंग फाइनेंशियल असिस्टेंस टू अ स्टेट, इंटरनेशनल मार्केट पॉलिसीज एट्सेट्रा। मतलब क्या है? मतलब ये है कि आजकल हम देखते हैं कोई भी स्टेट दूसरे स्टेट के बगैर नहीं रह सकता। मतलब है कि स्टेट्स आर इंटर डिपेंडेंट ऑन वन अनदर, सो देयर फॉर द स्टेट्स आर कंडक्टिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्टिविटीज। व्हाट आर दोज डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्टिविटीज? दे हैव बिजनेस, दे हैव कॉमर्स, दे हैव ट्रेड, दे हैव सो मेनी ट्रेड एक्टिविटीज हैपनिंग बिटवीन ईच अदर। अब ये ट्रेड कैसे हो, ये कॉमर्स की एक्टिविटीज कैसे हो, कैसे नेविगेशन हो, कैसे मूवमेंट ऑफ गुड्स हो, व्हाट आर द पॉलिसी ऑफ इम्पोर्ट्स, व्हाट आर द पॉलिसी ऑफ एक्सपोर्ट्स, व्हाट आर द टैरिफ रेट्स, हाउ दे शुड बी रेगुलेटेड, हाउ यू वुड बी चार्जिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ रेट्स ऑन डिफरेंट टाइप्स ऑफ गुड्स। ऑल दीज मैटर्स आर बींग हेल्प बाय एंड बींग गाइडलाइंड बाय इंटरनेशनल लॉ, बिकॉज दे फ्रॉम द ट्रीटीज, फ्रॉम द एग्रीमेंट्स, फ्रॉम द रिजोल्यूशंस एंड फ्रॉम द वर्ल्ड बॉडी ऑन ट्रेड एंड एक्टिविटीज। सो वी आर टेकिंग दोज गाइडलाइंस फ्रॉम दैम एंड एज अ रिजल्ट ये जो स्टेट्स हैं ये काफ़ी आसानी के साथ एक दूसरे के साथ ये रिलेशंस उस्तवार रखे हुए हैं एंड दे आर कंडक्टिंग ऑल दिस एक्टिविटीज इन अ वेरी फ्रूटफुल मैनर, इन अ वेरी फ्रेंडली मैनर। सिमिलरली इंटरनेशनल लॉ हैज़ अ की रोल इन प्रोटेक्शन एंड प्रोमोशन ऑफ सोशल एंड पोलिटिकल इंस्टीट्यूशंस। इट हैज़ प्रोटेक्टेड द राइट्स ऑफ इंडिविजुअल्स अगेंस्ट अदर स्टेट्स एंड ऑर्गेनाइजेशन। इट हैज़ कोडिफाइड एंड सेट रूल्स एंड स्टैंडर्ड्स फॉर एडवांसिंग ह्यूमन राइट्स, वेमेन राइट्स, लेबर राइट्स, चाइल्ड प्रोटेक्शन, चाइल्ड लेबर एंड सिमिलरली प्रोटेक्शन ऑफ एनिमल्स। तो आपको नज़र आ रहा है कि इंटरनेशनल लॉ का फिर दर अख्तियार सिर्फ स्टेट्स तक और उनके जो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन उन तक नहीं है, बल्कि इट हैज़ आल्सो बेनिफिटेड ह्यूमन एज वेल, इट हैज़ आल्सो बेनिफिटेड इंडिविजुअल एज वेल। तो किस तरह इन्होंने इनफरादी सतह पे एक फ़र्द को भी काफ़ी अहमियत दी है, क्योंकि इसके बारे में डिफरेंट रिजोल्यूशंस हैं, डिफरेंट एग्रीमेंट्स हैं, जिनमें हमें बाकायदा और जितने भी इंडिविजुअल्स हैं उनको हकूक हासिल हैं एंड द स्टेट्स आर फॉलोइंग दैम एंड द स्टेट्स आर ट्राइंग दैट दीज रूल्स, दीज राइट्स आर नॉट वायोलेटेड। सो इंटरनेशनल लॉ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इट हैज़ अ वेरी ग्रेट रोल इन सेटिंग रूल्स एंड स्टैंडर्ड्स फॉर ऑल पीपल, नॉट फॉर पीपल इवन, बट ऑल्सो फॉर प्रोटेक्शन ऑफ एनिमल्स, फॉर प्रोटेक्शन ऑफ वाइल्ड लाइफ। इसी तरह लोगों में दे हैव सेट रूल्स फॉर इंडिविजुअल्स, दे हैव सेट रूल्स फॉर वेमेन, फॉर चाइल्ड राइट्स, फॉर स्लेव, आजकल तो स्लेव नहीं है, प्रिजनर्स, सो हाउ द प्रिजनर्स वुड बी ट्रीटेड इफ दे आर कॉल्ड इन अ वॉर, सो हाउ दे वुड बी ट्रीटेड, what kind of facilities they should be given, and they should not be punished brutally. So all these things, all these guidelines are being set by the international law. As a result, most of these rights are now given legal status by member countries through their legislation. Ki ye jo international law ki guidelines hain, jisme different individuals ke aur different groups ke jo rights given hain, और रूल्स ऑफ मोरालिटी गिवन है, इतने अहम हैं कि बाकायदा दुनिया में बहुत से ममालिक ने उनको बाकायदा अपने आइन का हिस्सा बना दिया है, अपने कानून में उनको डाल लिया है। दे वर पास्ड बाय द लेजिस्लेचर एंड आर गिवन लीगल स्टेटस ताकि इसको फॉलो किया जाए। तो इसी तरह तकरीबन बहुत से ममालिक दे आर ट्राइंग टू प्रोटेक्ट वुमेन राइट्स, दे आर ट्राइंग टू प्रोटेक्ट चाइल्ड राइट्स, इंडिविजुअल राइट्स, ह्यूमन राइट्स, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शंस, environmental protections and so on. So these were some of the
important role of international law. Let us have a summary of this chapter as we are finishing this unit. In this unit, we started with the definition and concept of international law, and we discussed that international law is a set of rules, it is a set of principles, it is a set of guidelines that govern the relations between states. Then we discussed the need of international law. Aapko nazar aa raha hai ki need of international law aur role of international law takriban dono same hai, kyunki jo need hai to wo uski zarurat hai ki aapko ye in kaamon ke liye chahiye, aur jab aapko ye mil jate hain to phir ye unka role ban jata hai kyunki wo yahi kaam karega jo ki uske need mein given hai. So the need of international law is that it is needed for peaceful relations, it is needed for preventing the use of force, it provides solution to different types of problems, it protects the rights of individuals, it protects natural resources and regulates trade and business activities, it regulates the conduct of states, it also gives the rule for diplomacy. अब अगर हम इसको देख लें रोल के फॉर्म में, तो हम इसको ऐसे कहेंगे कि इंटरनेशनल लॉ हेल्प इन रेगुलेटिंग पीसफुल रिलेशंस बिटवीन स्टेट्स. इसी तरह इंटरनेशनल लॉ हेल्प इन प्रिवेंटिंग द यूज ऑफ फोर्स, इट हैज हेल्प इन सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स ऑफ इंटरनेशनल वर्ल्ड थ्रू द गाइडलाइंस सेट बाय इंटरनेशनल लॉ. इंटरनेशनल लॉ हैज प्रोटेक्टेड द राइट्स ऑफ पीपल, it has protected the right of individuals, it has protected the rights of women, the rights of child, labor rights and protection of animal. Isi tarah international law has helped in regulating trade and business activities, it has also regulated the conduct of states, how the states would be conducting its relation with other states, and the states solve their problems according to the guidelines given by international law. And international law has given us many rules and guidelines for diplomacy, for the working of diplomatic missions, their rights and their duties and their diplomatic immunities. All these are given by the international law. Then we discussed the sources of international law, and some of the sources of international law are treaty, jo ke do mulk या दो से ज़्यादा के बीच में भी जो मुआहदे हैं, जो एग्रीमेंट्स हैं, वो हो सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत से कंट्रीज अगर इन्वॉल्व हो जाएं और दैट आर बेस्ड ऑन जस्टिस, सो दैट काइंड ऑफ ट्रीटी कैन बी कम अ पार्ट ऑफ इंटरनेशनल लॉ. सिमिलरली कस्टम्स, कुछ प्रैक्टिसेस जो कि लोग करते हैं और फिर उसको वाइडली एक्सेप्ट किया जाता है एंड देन इट इज़ ऑल्सो एक्सेप्टेड बाई स्टेट्स, देन सच काइंड ऑफ कस्टम्स कैन बिकम इंटरनेशनल लॉ. जिस तरह डिप्लोमेटिक इम्यूनिटीज़ हैं, जिस तरह डिप्लोमेटिक फंक्शंस हैं, सो ऑल दीज पासिस थ्रू एज अ कस्टम्स एज दे वर प्रैक्टिस थ्रू आउट द हिस्ट्री. इसी तरह जुडिशियल डिसीशंस हैं, जो अदालती फैसले हैं, बिकॉज दे आर बेस्ड ऑन जस्टिस, बिकॉज दे आर बेस्ड ऑन इक्विटी, सो सच काइंड ऑफ डिसीशंस कैन बी अ पार्ट ऑफ इंटरनेशनल लॉ. इसी तरह द राइटिंग्स ऑफ स्कॉलर्स, their interpretations, their explanations, their summary notes on different types of issues and different types of problems, and their remarks and their opinions can be a source of law if they are accepted by states as based on justice. Isi tarah the resolutions passed by different types of international organizations can also be a source of international law, because इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में बहुत से कंट्रीज इन्वॉल्व है, और जब वो कोई रेजोल्यूशन पास करते हैं तो उनको सारे कंट्रीज की पजीराई हासिल हो जाती है, और इसी तरह वो आसानी के साथ इंटरनेशनल लॉ का हिस्सा बन जाता है. उसके बाद हमने टॉपिक किया कि इफ इंटरनेशनल लॉ रियली अ लॉ, और उसमें हमने ये बताया कि देर आर टू स्कूल्स ऑफ थॉट, वन इज कॉल्ड द पॉजिटिव स्कूल एंड द सेकेंड इज कॉल्ड हिस्टोरिकल स्कूल. पॉजिटिव स्कूल के मुताबिक इंटरनेशनल लॉ लॉ नहीं है, वेस्ट मॉडर्न लॉ, बिकॉज देर ऑब्जर्वेशंस आर दैट इट इज़ नॉट मेड बाय अ फॉर्मल लेजिस्लेचर, कि किसी मुकन्निना ने इसको बाकायदा नहीं बनाया,
बल्कि इसके बनाने के तो काफ़ी ज़्यादा सोर्सेज हैं, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि जो बाकी नेशनल लॉस हैं तो वो भी तो काफ़ी ज़राए से हासिल होते हैं, लेकिन यहाँ पे उनका ये जवाब कि इट इज़ नॉट मेड बाय एनी लेजिस्लेचर इज़ नॉट वेरी गुड, बट स्टिल दे हैव दिस ऑब्जेक्शन दैट इट इज़ नॉट मेड बाय अ लेजिस्लेचर, देयरफॉर इट इज़ नॉट अ लॉ. सिमिलरली दे से दैट देयर इज़ नो एग्जीक्यूटिव एजेंसी टू इन्फोर्स इंटरनेशनल लॉ, देयर इज़ नो पुलिस टू इन्फोर्स a law, therefore it's not a law, because a law is always enforced by a sovereign through some executive agency. Similarly, they say that international law has limited jurisdiction. Iska dairekar bahut mehdood hai. Agar states chahe aur wo state ICJ ke samne pesh ho, tab international law ko follow kar sakte hain. Agar state chahe ki wo international ICJ ke samne faisla na laye, then such kind of cases will not be decided. As a result, ICJ does not have jurisdiction in all the matters, in all the cases. And if international law is violated, there is no punishment. So then how this can be called a law? Isi ka answer dete hue, historical school kehta hai ki international law is really a law. Wo waqai ek kanoon hai, wo waqai law hai. Wo kyun law hai? इसीलिए कि इंटरनेशनल लॉ, अगर आप ये कहो कि इट इज़ नॉट मेड बाय लेजिस्लेचर, बट सिमिलरली मेनी लॉस आर मेड नॉट बाय लेजिस्लेचर्स, आल्सो अदर लॉस कम फ्रॉम डिफरेंट टाइप्स ऑफ सोर्सेज, दे कम फ्रॉम रिलीजन, दे कम फ्रॉम ट्रीटी, दे कैन कम फ्रॉम कस्टम्स, दे कैन कम फ्रॉम द पीपल बिलीफ, सो एज अ रिजल्ट अदर लॉस आर आल्सो नॉट कमिंग फ्रॉम लेजिस्लेचर. सिमिलरली देर इज the presence of executive agency is not necessary. Agar police nahi hai, agar executive nahi hai, iska matlab ye nahi hai ki wo jo usool hai wo law nahi hai. Jis tarah ka teacher present nahi hai to iska ye matlab nahi hai ki the students will not play the football in a right manner. They will still follow the principles and they would still stick to the rules because that rules help them. Isi tarah international law mein bhi अगर एग्जीक्यूटिव नहीं है, अगर सॉवरन नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो लॉ नहीं है. द स्टेट्स ओबे इंटरनेशनल लॉ फॉर देयर स्मूथ वर्किंग, फॉर देयर स्मूथ फंक्शनिंग. सिमिलरली देयर इज द लिमिटेड ज्यूरिसडिक्शन इज नॉट एक्सेप्टेबल बिकॉज आईसीजी विल डिसाइड द केस इफ बोथ द पार्टीज एग्री टू इट, बट रिमेंबर हियर द स्टेट्स आर सॉवरन, द स्टेट सॉवरेंटी इज रिस्पेक्टेड. बट वंस the two states agree to ICJ jurisdiction, uske baad unke upar ICJ ka jo faisla hai wo binding ho jata hai. Isi tarah jo international law hai usko enforce karne ke bahut se tareeke hain, usme ICJ hai jo ki usko enforce karta hai, iske alawa UN hai jo ki usko enforce karta hai. Agar UN chahe to wo blockade kar sakta hai. Isi tarah ek state apne diplomatic relations ko khatam kar sakta hai. इसके अलावा बहुत से बाकी टेक्निक्स हैं जिसमें एम्बार्गोस हैं, जिसमें वर्ल्ड पब्लिक ओपिनियन है, उसी का सहारा लेके भी एक स्टेट को मजबूर किया जा सकता है कि वो इंटरनेशनल लॉ की पासदारी करे और उसको ओबे करे. सो दिस वाज ऑल फॉर द समरी एंड द टॉपिक ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस. आई होप यू हैव अंडरस्टैंड. आई विश यू बेस्ट ऑफ लक. अल्लाह हाफिज़.